मेरा नाम लाल है, अभी देख रहे हो लाल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा किसी भी गाना से सिंगर का आवाज कैसे आता है। तो दोस्तों आप लोग क्या कीजिएगा, आप लोग इस वीडियो को पूरा के पूरा देख लेना। वीडियो पसंद आएगा, अगर हमारे चैनल को पसंद आएगा तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को भी लाइक कर लेना। तो दोस्तों इसकी तरफ चलते हैं, अभी दिखाता हूँ। तो आपको सबसे पहले कहाँ पर जाना पड़ेगा दोस्त, आपको जाना पड़ेगा अभी जो देख रहे हो यूट्यूब पर, अभी मत जाओ यार, फुल तो वीडियो तो देखो, क्या करना पड़ेगा दोस्तों। तो आप लोग को यूट्यूब पर चला जाना है और यूट्यूब में चले जाने के बाद यहाँ पर सर्च बॉक्स में लिख दीजिए हिंदी कराओके। यहाँ पर सर्च बॉक्स में लिख दीजिए हिंदी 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 कैसे लिखता है, ओहो ऐसा हिंदी हिंदी। इसके बाद हिंदी के बाद क्या लिखना है, ओहो कराओके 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 हिंदी कराओके लिख देने के बाद देखिए आपको जो कुछ भी अपना लैंग्वेज है, जैसे कि हो गया संताली, हिंदी, बहुत सारा वैसे बंगाली, वैसे जैसे वीडियो नहीं लिखना है कराओके, ठीक है। जैसे कि मैं अभी सर्च कर दी है तो ये आ गया यार, तेरी मेरी, तो उसी का धुन देखने वाले। वाह, अब लिखा हुआ भी आ जाएगा। हम लोग का कराओके यही को बोलते हैं, जो अभी धुन बज रहा है। तो आपको ठीक से सुनाई नहीं दे रहा होगा, तो ये इसको शेयर कर देते हैं और डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। डाउनलोड करना है, अरे यार कहाँ करना है, ओ वीडियोमेट में यार, वीडियोमेट में डाउनलोड कर लीजिए। वाह क्या बात है, मुझे तो मज़ा आ गया यार। तो दोस्तों आपको इस वाला यहाँ पर डाउनलोड करना है, इस वाला पर लाल टिक लगा दीजिए। तो मैंने लगा दिया, तो इस डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक किए, क्लिक करने के बाद मेरा डाउनलोड हो रहा है। डाउनलोड होने के बाद तो देखते हैं डाउनलोड हो रहा है कि नहीं यार, नहीं तो हम लोग का महीने बेकार चला जाएगा। अरे यार क्लिक हो जा यार, क्लिक हो गई, तो डाउनलोड नहीं हुआ था, तो यार क्या बटन भी दबा था, आगे तो डाउनलोड हो रहे हैं यार। आप लोग देख सकते हो मेरा डाउनलोड पूरा होने वाला है यार, वाह पूरा हो गया। तो अब मैं क्या करूँगा दोस्तों, तो आपको लगता है ये वीडियो बहुत लंबा होगा, तो इतना लंबा भी बनाना नहीं चाहिए वीडियो। तो दोस्तों इतना ही हो गया, बाय बाय। अगले वीडियो में मिलते हैं कैसे ये कराओके यूज करना है, और एक ऐप्स की मदद से आपको ये एंट्रैक स्टूडियो पर ले जाएंगे और वहाँ पर एडिट करना सिखाएंगे अगले वीडियो में। तब तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का निशान भी दबा दीजिए, जिससे कि मैं वीडियो अपलोड करेंगे और आपको नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को कर दे लाइक और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कैसे लगा वीडियो। तो बाय बाय दोस्तों। और एक बात ध्यान रखना है, जैसे कि आप यूट्यूब पर सर्च करते हो कोई भी लैंग्वेज हो, सर्च कर कोई भी लैंग्वेज का कराओके आप सर्च करते हो तो इस पर का निशान नहीं आए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर चेक करना। ऐसा निशान आएगा ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ऐसा इंग्लिश में लिखा होगा, ठीक है, ऐसा निशान आएगा। तो आप लोग ऐसे वाला डाउनलोड कीजिए, ऐसा वाला, और नहीं तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक भी आ जाएगा यूट्यूब के लिए, व्हाट्सएप के लिए चलेगा, व्हाट्सएप फेसबुक यूट्यूब में अपलोड करने के लिए नहीं चलेगा दोस्त। तो बाय बाय, तो अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्त। अगले वीडियो में आपको पूरा अच्छा बताएंगे अगले वीडियो में। साला